हेलो पंचोनर्स। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं हाउ टू इंस्टॉल OEM पावर सॉकेट। तो थिंग्स रिक्वायर्ड में आपको ये सब चीज़ें लगने वाली है। ये विदाउट इल्यूमिनेशन है। आप सब पार्ट नंबर मैंने यहाँ दिए है। ये पावर सॉकेट है, ये विदाउट इल्यूमिनेशन वाला। ये पावर कैप है, पावर सॉकेट का कैप है, 10 रुपये का आता है। बुडमा में भी अवेलेबल है। और इसके थिम्बल लगेंगे, मेल फीमेल, तो वो आपको लगेंगे। ये थिम्बल है उसके, जो आपको वायरिंग करने कनेक्शन जो मैंने प्रीवियस वीडियो में दिखाया वो। ये सब डिटेल्स और परचेस लिंक मैंने मेरे ब्लॉग में डाल दिए, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। परचेस लिंक है और डिटेल्स भी उसमें मेंशन किए हैं मैंने। अभी हम एक वीडियो देखने वाले हैं अनबॉक्सिंग का। तो अभी ये मैंने पावर सॉकेट सर्विस सेंटर से लिया है, स्पेयर डिपार्टमेंट से। ये कुछ उसका पार्ट नंबर है और पैकेज और वो सब कितना MRP है, 348 का है। मुझे उतना ही कह रहा है इंक्लूसिव ऑफ GST। पीछे पार्ट नंबर है, यही पार्ट नंबर है सेम। ये बेसिकली आपको सेंटर कंसोल के यहाँ आपको इंस्टॉल करना रहता है, जो टॉप वेरिएंट में रहता है। क्रिएटिव में आपको दो पावर सॉकेट मिलते हैं, एक कंसोल के यहाँ और एक सेंटर कंसोल के यहाँ। ये आपका डमी पार्ट रहता है लोअर वेरिएंट में। आपको ये प्लग करके निकालना है, मैंने ऑलरेडी निकाल दिया है। यहाँ से आपको प्लग करके उसको निकालना है। ऐसा अंदर रहता है डमी, आपको ये डमी निकालना है। डमी निकालोगे तो ही आपको वो इंसर्ट करने को मिलेगा, जो अपने पावर सॉकेट विद इल्यूमिनेशन। अभी इसे कैसे एक्सेस करना है, ओपन करना है, वो सीट पीछे लेना है आपको, ड्राइवर साइड का। बाद में यहाँ नीचे क्लच के यहाँ से आपको पैनल खींचना है धीरे से, तो लॉक खुल जाएंगे। धीरे धीरे खोलना है, लॉक सेंसिटिव है थोड़े, तो मैं पैनल खोल रहा हूँ। हर एक बाजू से आपको पैनल को लूज़ करना है। ये पैनल निकल गया मेरा, तो आपको वो नीचे एरिया एक्सेस हो जाएगा। वायरिंग करने के लिए आपको यहाँ नीचे से वायरिंग लेनी पड़ती है। ये देखो मैंने यहाँ से वायरिंग राउट की है। ये जो ट्यूबिंग वाला है ना, वो मेरा पावर सॉकेट का, फ्रंट पावर सॉकेट का मैंने पैरेलल कनेक्शन लिया है। ये देखिए, ये मैंने स्कॉच लॉक लगा के, वही जैसे प्रीवियस मैंने बुट लैम्प के लिए किया था, नेगेटिव को नेगेटिव स्कॉच लॉक लगाया और पॉजिटिव को पॉजिटिव स्कॉच लॉक लगाया। और फिर ये थिम्बल को मैंने अटैच करके इसका वायरिंग बनाया और बाद में कनेक्ट कर दूंगा मैं इसको। ये देखो मैंने नीचे से राउट किया है। वो मेरा वायरलेस मैट था चार्जिंग पैड का। ये कुछ इंस्टॉल करने के बाद कुछ ऐसा दिखता है आपको डमी निकालने के बाद। अभी ये मेरा वायरलेस का वायरिंग है। ये मैंने यहाँ से राउट किया है। वायरलेस कार चार्जर है मेरा, जो चार्जिंग पैड रहते वो मैंने ग्लू नीचे चिपकाया है और यहाँ से उसका वायर निकाला है मैंने। और ये आपको सेंट्रल कंसोल में पावर सॉकेट रेडी। ये वायरिंग है। जब मुझे वायरलेस कार चार्जिंग करनी है तो मैं वो लगाता हूँ। अभी इसमें पावर सॉकेट लगा के दिखाता हूँ मैं। तो आपको कोई भी कार चार्जर लेना है, और वो कैप ओपन करना है और वो कार चार्जर उसके अंदर डालना है। और फिर बाद में आपको जो डिवाइस चार्ज करना है वो चार्ज हो सकते हैं, देख सकते हैं। और मेरा नीचे का ये मैंने वायरलेस कार चार्जिंग के लिए बनाया है। और आप मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो, कम वॉट वाला चार्जिंग कर सकते हो। ज़्यादा वॉट का करोगे तो फ्यूज़ उड़ जाएगा। ये मेरा फ्रंट का है, यही मैंने पैरेलल कनेक्शन नीचे सेंटर कंसोल कर लिया है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।